जोर दी डिग्गी ऊपरों किसी ने प्रेस की थी। हाँ जोर दी मारी ले जोर दी मारी। इसका वो भी टेढ़ा हो गया जिसमें लॉक ने लगना है, इसको भी अब ठीक कर रहे हैं। करोला की डिग्गी का जो लॉक है वो ख़राब हो गया है और ना ये रिमोट से ऑपरेट हो रहा है और आपको पता है इसके चाबी लगने का ऑप्शन तो होता कोई नहीं। ये 1.6 है और आगे से भी इसका बटन काम नहीं कर रहा, जिससे हम बटन पुल करते हैं और डिग्गी खुल जाती है। कह रहे हैं जी आप यहाँ पे बैठ जाएं थोड़ी देर के लिए और मैं ज़रा लॉक मास्टर के पास जाऊँ इसको चेक करवाने के लिए कि क्या प्रॉब्लम बनी है। ये वाली जो ब्लैक शीट है ये यहाँ पे लगी होती है, इसको पहले उन्होंने खोला है। छोटे छोटे जो है वो नट्स भी लगे होते हैं प्लास्टिक के, ये खोल के तो उन्होंने यहाँ से इस लॉक को उतारा है। ये इसका कनेक्शन होता है ऑटोमेटिक का जो आप रिमोट से ऑपरेट करते हैं, वो इस बटन से ऑपरेट होती है, लेकिन ये बटन भी नहीं काम कर रहा। वैसे आप लोगों को पता है कि यहाँ पे चाबी लगने की जगह नहीं होती है इसके अंदर। इसको अगर मैं यहाँ से खोलने की कोशिश भी कर रहा हूँ ना तब भी नहीं ये खुल रहा क्योंकि ये ख़राब हो गया पीछे से। ज़्यादा टाइम नहीं लग गया ऐसा। ग्रीस पड़ी है। इसका वो भी टेढ़ा हो गया जिसमें लॉक ने लगना है, इसको भी अब ठीक कर रहे हैं क्योंकि इसके किनारे निकल आएंगे, उसको बराबर नहीं करेंगे तो फिर दोबारा टेढ़ा हो जाएगा। छोटी छोटी चीज़ें हैं लोग इग्नोर कर देते हैं, वो बड़ी बन जाती हैं। बिल्कुल सही हालत में आ गया। असल में जो करोला का ट्रंक है ना या किसी भी गाड़ी का ट्रंक है, बीमारी क्या है हम लोग बेहतियाती करते हैं, यानी जिधर से मर्जी पकड़ते हैं ट्रंक को और दम दम मारना शुरू कर देते हैं। वो एक दफ़ा बंद नहीं होता, हमारी कोशिश होती है कि हम इसको ज़बरदस्ती इसी को बंद करें। ये नहीं देखते कि ट्रंक का जो बैलेंस है वो आउट हो रहा है। अब ये जो सारा मसला बना है ना इस ट्रंक का, वो बैलेंस आउट होने की वजह से बना है
यानी बेहतियाती। अब भी इन्होंने मुझे ये कहा कि अगर आप बेहतियाती से इसको बंद करेंगे तो ये फिर दोबारा ख़राब हो जाएगा। किसी भी गाड़ी का ट्रंक है, जिस वक्त आप उसको बंद करने लगे सिर्फ 1 सेकंड का फ़र्क पड़ेगा कि आप उसके सेंटर से उसको प्रेस करके बंद करें तो वो मसला नहीं करेगा। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।